हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। जो भी मेरे मित्र इस चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें। तो जैसा कि आप लोग डिवाइस की स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के SCIJSC जूनियर कोर्ट असिस्टेंट की पद पर भर्ती निकली थी। उनके एडमिट कार्ड, टाइपिंग टेस्ट के एडमिट कार्ड आ चुके हैं, जो कि 4 मार्च 2023 को आज ही के दिन सुबह 10 बजे अपडेट मिला है ये। तो इसके बारे में चलिए जानते हैं। इसके एप्लीकेशन अर्थात फॉर्म 18 जून 2022 को फिल कर दिए गए थे और इसका एग्ज़ाम 2022 के सितंबर महीने में कंप्लीट हो गया था, जिसका आपको रिज़ल्ट इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा। एडमिट कार्ड इसके एग्ज़ाम से 3 दिन पहले अवेलेबल हो जाएंगे। एग्ज़ाम डेट तीसरे महीने की अर्थात मार्च की 25 तारीख है। एडमिट कार्ड 3 दिन पहले अवेलेबल होंगे आपको अब जो एडमिट कार्ड आप लोग देखोगे उसके ऊपर आपको उसमें आपका सेंटर को छोड़ के बाकी आपकी डिटेल्स मिल जाएंगी। एग्ज़ाम सेंटर को छोड़ के एग्ज़ाम सेंटर आपको 3 दिन पहले मिलेगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। इसकी ये वही फॉर्म है जिसमें आपको सितंबर का पेपर हुआ था आपका, ये वही फॉर्म है। इसका टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड आया है। एज इसकी 18 थी, मिनिमम और मैक्सिमम एज 30 ईयर्स। और आप इसको इस ऑफिशियल वेबसाइट पर, SCI की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते। ये SCI की ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर जाकर आप लोग चेक कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, यहाँ से आप लोग आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ये आप देख लीजिए, ये नोटिफिकेशन रहा। तो इसी तरह की इंफॉर्मेटिव न्यूज़ के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तक